अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद कदीर रफ़ानी ऑटो लाहौर से। तो भाई मेरे पास आए हैं। हाँ जी सर जी, किधर से आए आप? ये हम गखड़ मंडी से आए हैं। गखर मंडी से। ये भाई हैं, इनके कारपेट मैंने फुल सर्विस करा है। लोगों पे कितनी एवरेज दे रही है गाड़ी है? ये लॉन्ग पे एसी के साथ 10.5 दे रही है। एसी के साथ 10.5 गाड़ी एवरेज दे रही है। और एसी के बगैर ये गाड़ी कितनी एवरेज दे रही है? 12.5। 12.5 एवरेज दे रही है एसी के बगैर। इनका मैंने कारपेटर खोल दिया है। इस कारपेटर के अंदर इनके दोनों जेट जो है ना वो जेनुइनली लगे हुए हैं, वो मैंने जेनुइनली रहने दिए। इनका ये स्लाई जेट जो है ये वाला, इसका ये चेंज कर दिया। इसका ये देखें, ये मैंने इसको चेंज कर दिया। दूसरे नंबर पे ये दिखाओ ज़रा बटरफ्लाई दिखाओ। इनकी ये बटरफ्लाई का ये देख रहे हैं आप, इसका ये बुश भी ख़राब है। ये बहुत ज़्यादा प्ले है, काफ़ी प्ले है इसके अंदर। ये दोनों टिक्कियाँ लगी हुई हैं, ये बिल्कुल ख़राब है। ये इसकी ये वाली टिक्की अब नहीं लगाने लगे हैं। देख रहे हैं इसकी बेस, ये वाली ये बेस इसकी चेंज करने लगे हैं। ये सारा कारपेट की फ़िटिंग करके इंशाल्लाह ताला अभी मुकम्मल करके इनको गाड़ी सेट करके देते हैं। भाई 2 दिन पहले इसने मुझे फ़ोन किया था, टाइम लिया है, तो इंशाल्लाह इनको गाड़ी परफेक्ट करके अभी मुकम्मल करते हैं। क्योंकि ये वाल भी मैं इसका सेटिंग करने लगा हूँ अभी। जिससे ਤੁਹਾਡੀ हाई की बटरफ्लाई खुलेगी ना, हाई की वो वाल बंद हो जाएगा। ये वाला जाली जो लगी हुई ना स्लो जेट के ऊपर, ये जाली ये कभी आपने इसको नहीं उतारना। अगर टूट गई है तो ठीक है, अगर जेन्युइन लगी है तो इसको नहीं छेड़ना है। ये स्लो जेट में कभी कचरा नहीं आएगा। ये वाला जो बोल रहे हैं, ये वाला सुराख वाला, ये इधर लगा है। अगर आप बोल्ट गलत लग गया तो जेट ने काम नहीं करना। नवा जेट पाया उसने काम नहीं करना। हाँ
कारपेटर कंप्लीट है, मुकम्मल है। इसकी सारी चौक की सेटिंग ये वो हर चीज़ मैंने चेक कर ली है। अभी मैं इसको फिटिंग करके गाड़ी इंशाल्लाह ये वाली गाड़ी है, इंशाल्लाह गाड़ी स्टार्ट करके फिर आपको चेक करवाते हैं, फिटिंग करते हैं। अभी कारपेटर फिटिंग गखर मंडी। ये अमर है, अमर भाई गखर मंडी से आए हैं। उनकी गाड़ी का कारपेटर, इसकी बटरफ्लाई, पावर जेट, ये सारा सिस्टम, कुछ वैक्यूम पैप और से डिस्ट्रीब्यूटर के अंदर फॉल्ट था, ये सारी गाड़ी सेट करके दी। अमर भाई बताएं, गाड़ी चला रहे हैं आप? जी क्या अल्हम्दुलिल्लाह, पहले से तो बहुत ज़्यादा पिक इसकी हो गई है, निकलती जा रही है। पाँव रखने की ज़रूरत ही नहीं, सिर्फ टच की ज़रूरत है। और मुझे उम्मीद है इंशाल्लाह ये पेट्रोल भी पहले से मुनासिब लेगी इंशाल्लाह। अल्लाह सुब्हाना ताला की मेहरबानी से ये गाड़ी की फ्यूल एवरेज बेहतर हो गई, ये सारे फॉल्ट निकाल दिए हैं। अल्लाह ताला की ज़ात मेहरबानी करेगी। ये भाई मुतमिन है, गाड़ी भी चला रहे हैं, गाड़ी चलाने का भी मज़ा है। इंजन का साउंड भी बेहतर हो गया है। आवाज़ देखी आपने? आवाज़ माशाल्लाह, इसकी आवाज़ बेआवाज़ हो गया ये तो अब। इंशाल्लाह चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, फेसबुक के पेज है फ़ानी ऑटो के नाम से। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। गाड़ी स्टार्ट है, बिल्कुल ज़बरदस्त साउंड, किसी किस्म की कोई मिसिंग, कोई प्रॉब्लम कुछ भी नहीं है। एसी लगाओ ज़रा, बंद करो, लगाओ। सारा सिस्टम ज़बरदस्त काम कर रहा है। गाड़ी का मैं आपको सलेंसर भी चेक करवाता हूँ। माशाल्लाह बिल्कुल ठीक है गाड़ी, किसी किस्म का कोई प्रॉब्लम या मिसिंग कुछ भी नहीं है। कारपेट के अंदर फॉल्ट था पावर जेट की सिलाई का। दूसरा नंबर इसकी बटरफ्लाई बिल्कुल ख़त्म थी। इसके डिस्ट्रीब्यूटर वैक्यूम टैमी के अंदर फॉल्ट था, पैप गल लगे हुए थे, सेटिंग का मसला था। अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हो गया है, बिल्कुल ज़बरदस्त है। चैनल को लाइक और सब्सक्राइब करना, फेसबुक पर मेरा पेज है फ़ानी ऑटो के नाम से। ओके, अल्लाह हाफ़िज़। मुकम्मल कर दें मतलब।